हमारी वाणी, भगवान की वाणी इतनी है भैया, आपसे मैं कहूँ तो आपके उस महासागर की ज्ञान की उस गहराई में से एक बूंद के बराबर भी आपके पास जनवाणी नहीं है। बिल्कुल सही बात है। बूंद के बराबर नहीं है, बूंद के बराबर भी नहीं, बिल्कुल सही। ज्ञान का सागर अनंत है, उसे हम शब्दों में, उसे हम आज के ग्रंथों में बांधने की कोशिश करेंगे तो संभव नहीं है। ऐसे उस केवल ज्ञान की महिमा को अचिंत महिमा कहा गया। हे भगवान, आपकी महिमा अचिंत है, जो किसी के चिंतन का विषय ना बने, जो किसी के ज्ञान गम्य ना हो। हम संसारी जीव, हम इस छोटे से अल्प ज्ञान के उसमें रहने वाले भव्य आत्माएं भी उसके वर्णन करने में समर्थ नहीं है। यहाँ तो बस अल्पस्तम श्रद्धवताम परिहास कैसा होना चाहिए। मैं तो कैसा हूँ भगवान, मेरे पास तो छोटा सा सूत्र में अल्प सूत्र हूँ, पर इतना है मेरे पास पूर्ण सूत्र नहीं है। मैं तो थोड़ा सा ज्ञान वाला हूँ, पर आपके प्रति मुझे विश्वास है, भक्ति है, पर मैं उस छोटे से भक्ति से, अपने शब्दों से उसके बारे में कहने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे यत को किला किल मधु मधुरम, जैसे कोयल भी अपने शब्दों में कुछ मधुर शब्द से आपका वर्णन करती है, अपने वाणी से कुछ आवाज करती है, वैसे ही मैं भी अपनी इस वाणी से आपके गुणों का गुणगान करने के लिए आया हूँ। ऐसी भावना हमें करते हुए भगवान की आराधना करना है। आज इस केवल ज्ञान महामहोत्सव के पावन पुनीत अवसर पर हम थोड़े से अपने उस ज्ञान को सम्यक ज्ञान की धारा में जोड़ें। कभी कभार एक दिग्भ्रांत कहाँ से हो जाते हैं, अपने बच्चों को हम ज्ञान की धारा में कैसे जोड़ें, संस्कार के परिणामों से कैसे जोड़ें। देखिए, आप अपने बच्चों को भी ज्ञान अर्जन कराते हो, पर वो ज्ञान कौन सा है? लौकिक ज्ञान है, अर्थकरी विद्या है। आप अपने बच्चों को कुछ बनाने के लिए, इंजीनियर है, डॉक्टर है, या कुछ भी है, कुछ इस प्रकार के बाहर के इन पदों पर इंजीनियर